हाय फ्रेंड, आप सभी को राधे राधे। आज हम खाएगी पुणे के अमावस। अमास पुरखा आज है जानकारी अमावस जो कि कल से नव दुर्गा स्टार्ट होने वाली है फ्रेंड्स। तो आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, आज सुबह सुबह ही उठते उठते ही हमें जुकाम बहुत तगड़ा हो चुका है। जुकाम और खांसी और थोड़ा इस साइड थोड़ा दर्द भी हो रहा है। लेकिन जुकाम के मामले में बहुत आगे निकल चुका है जुकाम, और गरम गरम पूरे पैर हो रहे हैं फ्रेंड्स। हमारे सभी को जुकाम हो चुका है। ये मौसम चेंज हो रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए, सुबह सुबह हम यहाँ पर बैठे हुए हैं किचन के पास, क्योंकि यहाँ पर ईसा जी गर्म पानी कर रही है। तो थोड़ा हम गर्म पानी पी लें जिससे थोड़ा सही हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, ईसा जी तैयार हो रही हैं इधर। आ रही निरमा पाउडर सब लगा रही हैं चेहरे पे। नालिया 7:30 बजे है। और क्या फ्रेंड्स, तो कल से हमारे गांव में झांकी लगेंगी जो कि हर साल के भांति लगती आती है, और इस साल भी झांकी लगेंगी फ्रेंड्स। क्या कह रहा हूँ? मम्मी मोबाइल चार्ज में लग रहा हो? अरे, तो हमारे गांव में कई झांकी लगती हैं जो कि बहुत ही सुंदर सुंदर सीन रामलीलाएं करते हैं। यहाँ पर हमारे गांव के बहुत ही सुंदर रामलीला करते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इधर हमको अब हम आज फ्रेंड्स हमें थोड़ी सर्वे और करनी है सर्वेयर की। तो आज हम सर्वे करने जा रहे हैं। आज है संडे, तो हम सर्वे करके आज काम पूरा कर देते हैं पटवारी साहब का। तो फ्रेंड्स फ्रेंड्स ये देखिए, इधर किचन में ईसा जी गर्म पानी कर रही है हमको, यानी सबको, जो जिन जिनको जुकाम हो गया है। फ्रेंड्स आज मेरे को रात में जुकाम हो गया और हमारे हस्बैंड जी को भी हो गया। तो पानी गरम कर तू। हम पानी गर्म कर रहे हैं, क्योंकि थोड़ा सा पीएंगे सुबह सुबह तो थोड़ा बहुत ठीक हो जाएंगे। अभी बज रही है 7 और हमने नहा लिया। आज अमास है, पुरखा जाने वाली अमास है। तो आज हम थोड़ी सी पूड़ी और बना लें आज और रख दें, फिर आज से पुरखा जाने वाले हैं। जो कि कल से नवरात्रि शुरू है तो हमारा व्रत शुरू हो जाएगा। फिर हम इनसे आलू मंगाएंगे फरार करने के लिए। तो फ्रेंड्स, थोड़ा हम गर्म पानी करके पानी पी लें, और सभी को राधे राधे। मिलते हैं अगले ब्लॉक में। तो चलिए फ्रेंड, चलते हैं। चलो, बाय बाय, जय श्री कृष्णा। ऐसे क्या देख रहे हो? लाइक करो।